Everyone. So class 8th, I'm going to start with your syllabus of October month, and I'm going to start lesson number 10 of your literature book given on page number 70. The name of the lesson is, actually it's a poem. The name of the poem is How Beautiful is the Rain. आपको मालूम है जब गर्मी का वेदर होता है उसके बाद हमें बहुत वेट होती है कि कब बारिश होगी कब बारिश होगी, और जब बारिश होती है हम कितना खुश होते हैं। बच्चे अलग से खुश होते हैं, बड़े अलग से खुश होते हैं। जो बीमार होते हैं उनको आराम मिलता है, ठीक है। और पीजेंट्स जो फार्मर्स हैं उनके लिए तो ये बहुत बड़ा रिलीफ है। सो रेन के बारे में बताया गया है पूरी पोएम में। इट्स अ बिट लेंदी पोएम, सो आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दिस poem in 2 or 3 videos depending upon how long it's going to take on, right? So I have divided this poem in 8 stanzas. So I will be taking one by one. Now stanza number 1. How beautiful is the rain after the dust and heat, in the broad and fiery street, in the narrow lane. How beautiful is the rain. Now in stanza 1, the poet here tells that the rain is beautiful because it comes in the hot summer and settles in the air and cools the heat as it falls in the narrow lanes and the hot streets. क्या कह रहे हैं कि जब बारिश होती है, बहुत सारी मिट्टी होती है गर्मी में, बहुत गर्मी होती है, तो और जब कब कहाँ पड़ती है वो नैरो लेन्स में, गलियों में, तो कितनी सुंदर दिखती है बारिश. Stanza number 2. How it clatters along the roofs like the tramp of hoops, how it gushes and struggles out from the throat of the overflowing spout. Now, in this stanza, the poet is trying to say that raindrops makes a sharp noise along the roofs like the tramping sound. अब ये tramping sound क्या होती है? जब हम जोर जोर से चलते हैं ना, उसकी आवाज़ आती है, उसको बोलते हैं वॉकिंग हैविली और यू कैन से स्ट्रांगली. सो ऑफ द हूफ्स ऑफ ए हॉर्स, आपने देखा होगा जब घोड़ा चलता है तो उसकी आवाज़ आती है चलने की, उसके साथ कंपेयर किया गया. द पोएट हेयर कंपेयर्स द वाटर दैट वॉज कमिंग आउट इन ग्रेट फोर्स एज इट वॉज कमिंग आउट ऑफ द ओपनिंग ऑफ अ ट्यूब. कैसे आवाज़ आती है जब किसी ट्यूब में से एकदम से पानी निकलता है तो आपको आवाज़ आती है ना, बहुत तेज़ से प्रेशर की आवाज़ होती है, वो वैसी आवाज़ आ रही है बारिश की. Para number 3. Across the window pane it pours and pours, and swift and wide, with the muddy tide, like a river down the gutter roars, the rain, the welcome rain. Now, in this stanza, what does the poet want to convey? He's trying to say that the rain flows out of a glass pane of a window. आपने देखा है विंडो के बाहर से बारिश अंदर आती है. So the rain water is muddy, थोड़ा सा मिट्टी वाला पानी है, बिकॉज इट कलेक्ट्स ऑल द मड एंड डस्ट दैट हैड एक्यूमुलेटेड मीन्स इकट्ठा होना इन द समर टाइम. द वाटर इन द गटर शाउट्स एज इफ इट वॉज कमिंग इन अ फ्लो फ्रॉम रिवर. आपने देखा होगा जब बारिश का पानी गटर में गिरता है तो बहुत आवाज़ आती है ज़ोर से, वही साउंड की बात करें. द पोएट एंड ऑल ऑफ देम वेलकम द रेन बिकॉज इट कूल्स डाउन द हॉट अर्थ एंड द हॉट एटमॉस्फेयर. अब वो वेलकम कर रहे हैं बारिश का क्योंकि उससे धरती को और पूरा जो एटमॉस्फेयर है वो थोड़ा सा गर्मी को कम कर देता है. मूविंग टू स्टैंजा 4. द सिक मैन फ्रॉम हिज चैम्बर लुक्स एट द ट्विस्टेड ब्रूक्स, ही कैन फील द कूल ब्रेथ ऑफ ईच लिटिल पूल, हिज फीवर्ड ब्रेन ग्रोज काम अगेन एंड ही ब्रीथ्स अ ब्लेसिंग ऑन द रेन. नाउ यहाँ पर बात कर रहे हैं एक बीमार पर्सन की. नाउ the sick man from the window see the little rivers. He can feel the cool air that blows from each little pond around the house. He feels relieved from his pains and sickness. He feels so calm that he blesses the rain. अब यहाँ पर बात कर रहे हैं एक बीमार पर्सन की. जब वो अपने कमरे से देखता है तो क्या कहता है, छोटे छोटे झरने निकलते हैं, बारिश होती है तो छोटे छोटे झरने नज़र आ रहे हैं उसको, और उस समय जब वो सांस लेता है तो उसको मीठी मीठी सौंधी सी खुशबू आती है. तो जो उसको बुखार चढ़ा था वो थोड़ा सा उसको काम डाउन करता है और वो इस समय लंबी सांस लेते हुए रेन को ब्लेसिंग देता है. Moving to stanza 5.
From the neighboring school come the boys with more than their wanted noise and commotion, and down the wet streets sail their mimic fleets, till the treacherous pool engulfs them in its whirling and turbulent ocean. Now, in this stanza, the poet says that few boys are seen who are coming back from the neighboring school with more loud cries and shouts. As the streets are filled with rainwater, they sail their artificial ships. Artificial ships समझते हैं जो हम पेपर की बोट बनाते हैं. Till the dangerous pool of water sweeps their paper boats, moving around and round in stormy rain water. अभी यहाँ क्या कह रहे हैं कि उस समय कुछ स्कूल से बच्चे वापस आ रहे हैं और वो नॉर्मल रूटीन से हटकर उस दिन बहुत ज़्यादा शोर कर रहे हैं. कमोशन मतलब डिस्टर्बेंस, बहुत ज़्यादा चीख चिल्ला रहे हैं. और जितनी भी गलियां हैं जहाँ पानी भरा हुआ है वो अपनी मिमिक मीन्स आर्टिफिशियल पेपर बोट्स बनाते हैं, और वो जो पानी का तेज़ बहाव आ रहा है ना, उसमें वो उनकी जो बोट है इधर उधर घूम घूम कर बह जाती है.